आज है मेरा ट्रक में जाने का दूसरा दिन। ट्रक के पास पहुंचने के बाद चाचा ड्राइव करने लगते हैं और मैं बगल सीट में बैठ जाता हूं और क्रेशर में गाड़ी लोडिंग करने के लिए लगा देते हैं। मुझे काफ़ी तेज से पानी प्यास लगा था तो मैं पानी पीने चल जाता हूं। चाचा गाड़ी साइड करने के लिए बोलते हैं पर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कैसे मैं हैंड ब्रेक छोड़ा पाऊँ। फिर आ जाता हूँ भैया के पास। भैया प्रॉपर तरीका से गाइड करते तो मैं चला लेता हूँ और आ जाता हूँ डस्ट लोड करने के लिए। और यहाँ पे डस्ट लोड हो रहा है और काफ़ी तेज से गर्मी भी लग रहा था। फिर भैया गाड़ी चलाने लगते और आ जाते खाली करने के लिए। वीडियो कैसे लगा वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।